किसानों को दस्तक दिलाना चाहता है, मगर प्रशासन दीवार की तरह खड़ा है। इसी के कारण किसान प्रदूषण फैला रहे हैं। इन प्रशासन गैस का गोली दाग रहे हैं। इस बेर का बड़ी खबर। इसी की तरह बड़ी खबर आ रही है। कल किसान और सरकार के बीच तीसरी राउंड की बातचीत हो सकती है। सूत्रों को माने करीबन 5 बजे के शाम बात की जा सकती है चंडीगढ़ में ही। इस बातचीत को सरकार की ओर से सरकार के केंद्रीय मंत्री को पहुंचेंगे तो उनसे बातचीत की जाएगी। एक ओर से तस्वीर है सरकार की तरफ से, एक कोशिश चलती रहेगी सरकार के एक कोशिश है कि ये दिल्ली नहीं आना चाहिए। इसी की तरह जतन की गए हैं कि कहीं आंसू-गन कहीं दागे जा रहे हैं, कहीं कीले लगा दिए हैं, कहीं गड्ढे खोद दिए हैं। इसी तरफ सरकार चाहते हैं, किसानों को अपील कर हम किसानों से कुछ बातचीत करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि कोई भी फैसला जल्दबाजी में न लिया जाए। बातचीत के सामने संविधान में आगे बढ़ें, लेकिन आगे आने में किसी का व्यक्त ना हो। इस पूरे मामले में दिन भर में आज क्या घटा है, इस तरह के बताती हुई हमारी रिपोर्टिंग। इस तरह की न्यूज़ देखना चाहते हैं तो आप सच तक आपका आवाज़ आपका विकास को सब्सक्राइब करके जोड़े रहें।